एक तोता बाजार से उड़ते उड़ते एक टूटी हुई चप्पल उठा लाया। सब जानवर हंसने लगे। अरे तोते, तू क्या करेगा इस चप्पल का? तोते ने चप्पल में बीज डालकर उसे पेड़ की डाली पर टांगा। कुछ दिनों में उसमें से हरा भरा पौधा उगाया। एक रात लालची बिल्ली आई और चप्पल समेत पौधे को गिरा दिया। पौधा टूट गया और तोता रोने लगा। अगली सुबह पौधे की जड़ से फिर एक छोटी कोपल निकलती है। तोता मुस्कुराकर बोला, जो सच्चा प्यार करता है वो फिर से खिलता है। अगर आपको ये प्यारी कहानी पसंद आई हो तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बच्चों तक जरूर शेयर करें।